दोस्तों ये बूढ़ी माँ कटोरे में पानी लेकर आती है, लेकिन रास्ते में गिरने के कारण कटोरी टेढ़ा हो जाता है और वो एक हथौड़ी लेकर उसे सीधा करने की कोशिश कर रही होती है। तभी उसका बेटा वहाँ पे आ जाता है और कटोरी के देखने के बाद वो अपना कलाकारी दिखाना स्टार्ट करता है। दोस्तों सबसे पहले ये बंदा एक नारियल लेता है और उसको कुछ इस तरीके से काट कर इसको अच्छे तरीके से प्लेन कर देता है और फिर आरी लेकर कुछ इस तरीके से इसको काट देता है। दोस्तों ये बंदा जो बना रहा है उसको देखने के बाद आप तो हैरान हो ही जाओगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिए। और अगर आप अपने माँ बाप से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों ये बंदा देखते देखते कुछ इस तरीके का नारियल का कटोरी बना देता है और फिर अपनी माँ को लाकर देता है, जिससे उसकी माँ बहुत खुश हो जाती है।